आंसू चाहे इंसानों की आंखों से टपके या जानवरों की आंखों से, बाहर तभी आते हैं जब दिल में गहरा दर्द होता है। ये पंक्तियां जोया के रहने वाले बुजुर्ग राम कुंवर सिंह और एक बंदर के स्नेह पर सटीक बैठती हैं। दो वक्त की रोटी से शुरू हुआ बंदर का राम कुंवर सिंह के प्रति लगाव उनके निधन के बाद भी देखने को मिला, जिसे देखकर हर कोई आश्चर्यचकित रह गया। बंदर राम कुंवर सिंह के निधन के बाद दिन भर उनके शव के पास बैठा रहा। बाद में सीने से लिपटकर तिगरी गंगा घाट तक पहुंचा और अंतिम विदाई दी। इतना ही नहीं, अंतिम संस्कार के बाद बंदर बाकी के लोगों के साथ घर तक वापस भी आया। ये मामला कस्बा जोया के मोहल्ला जाटव कॉलोनी के रहने वाले बुजुर्ग राम कुंवर सिंह से जुड़ा है। परिवारजनों के मुताबिक 2 महीने से एक बंदर राम कुंवर सिंह के पास आकर बैठा करता था। तभी राम कुंवर सिंह उसे खाने के लिए रोटी दे देते थे, जिसके बाद बंदर उनके पास हर दिन आने लगा। रोजाना राम कुंवर के पास वो आकर बैठता और रोटी खाता, बाद में काफी देर तक उनके साथ खेलता रहता। लेकिन मंगलवार की सुबह अचानक राम कुंवर का निधन हो गया। रोज की तरह बुधवार की सुबह 10 बजे बंदर खाना खाने घर पहुंचा तो वहां लोगों की भीड़ देखी। बंदर ने भीतर जाकर अर्थी देखी तो उसके पास ही जाकर बैठ गया। काफी देर तक परिवार के लोगों के बीच अंतिम दर्शन करने का सिलसिला चलता रहा और बंदर भी वहीं बैठा रहा। बंदर का इंसान के प्रति स्नेह देख कर लोग आश्चर्यचकित रह गए। स्थानीय लोगों ने बताया कि बंदर की आंखों में आंसू भी थे। इतना ही नहीं, जब परिजन तिगरी धाम ले जाने के लिए राम कुंवर सिंह की अर्थी डीसीएम में रखने लगे तो बंदर भी डीसीएम में सवार हो गया। जोया से तिगरी धाम तक वो अर्थी से लिपटा रहा। वह अंतिम संस्कार होने तक चिता के पास ही घूमता रहा। बंदर और राम कुंवर सिंह के लगाव की कहानी चर्चा का विषय बन गई है। घर में अर्थी के पास बैठे और अर्थी से लिपट कर तिगरी जाते बंदर का वीडियो सोशल मीडिया पर अब वायरल हो रहा है। आपका क्या कहना है इस वीडियो पर हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। इसी तरह की वीडियोस के लिए देखते रहिए अमर उजाला उत्तर प्रदेश। अमर उजाला अब आपके टीवी पर भी, अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमर उजाला, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें, वो भी HD क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूले, ताकि हर खबर हो आपके घर। अमर उजाला, निष्पक्ष, निर्भी, निरंतर।